हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राहिल हुसैन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आप लोग को मालूम है कि मैं क्लास 10 फिज़िक्स के न्यूमेरिकल्स करवा रहा हूँ। उसका चैप्टर नंबर 12 वेव्स एंड साउंड हमारा कंटिन्यू है। उसका मैंने न्यूमेरिकल नंबर 6 कल अपलोड किया, तो मुझे लेट हो गई थी अपलोड करने में। उसकी वजह यही है, आप सबको मालूम है कि लाइट की प्रॉब्लम हो गई थी। तो मैंने उसको चैप्टर नंबर 12 की ही प्लेलिस्ट में अपलोड किया हुआ है। आप वहाँ से जाके उसको वॉच कर सकते हैं और मेरी वीडियोस को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।